आज फिर से सारी लड़कियों के ऊपर ठंडा ठंडा पानी गिराया जाएगा। तो चलिए बिना वक्त गवाए इस गेम को स्टार्ट करते हैं। बताओ लेफ्ट या राइट? लेफ्ट। ये लो टोकरी। इसकी माँ की आंख टोकरी। ये देखो भीज गई छोकरी। हट तेरी बहन की, मुझे नहीं चाहिए टोकरी। जल्दी बताओ लेफ्ट या राइट? राइट। ये लो भंडारा का ढकना। अरे वाह भंडारा का ढकना, अब तो मैं बच जाऊंगी। ये देखो मैं बच गई। चलो बताओ लेफ्ट या राइट? राइट। ये लो तुम्हारी मौसी का टोपी। इसकी माँ की आंख ये टोपी से क्या होगा? मायरे माई बहुत ठंड लग रहा है। चलो बताओ लेफ्ट वाला या राइट वाला? लेफ्ट वाला। ये लो छन्ना वाला कटोरा। इसकी माँ की आंख छन्ना वाला कटोरा। ये लो मैं पानी पानी हो गई। बताओ पप्पू बच्चन लेफ्ट या राइट? राइट। ये लो पीड़िया। अरे यार पीढ़ियाँ, क्या लगता है दोस्तों मैं बच पाऊंगा? अरे वाह मैं तो बच गया, बस तनी मुनी भीज गया। माँ के लिए लाइक